मेरी एक खरोच पर मेरी वो नई साड़ी की आंचल फाड़ लेती है, एक खरोच पर मेरी वो नई साड़ी की आंचल फाड़ लेती है, मुझे परेशान देख माँ रख मंदिर में गुजार। दूसरा सेम फिर से मेरी माँ के लिए ही है, मेरी भगवान मेरे ईश्वर मेरे सब कुछ, खुद के सपनों से ज्यादा वो मेरे सपनों के लिए जीती है, खुद के सपनों से ज्यादा वो मेरे सपनों के लिए जीती है, ख्वाहिश होती है मेरी माँ मन्नत का धागा बांध आती है। अब मैं एक शेर पढ़ूंगी जो यहाँ बैठे सभी कवि लोगों के लिए है। नींद सुख चैन मुकम्मल इश्क, नींद सुख सुख चैन मुकम्मल इश्क, सब खौफ से लगते हैं, आसान नहीं होता एक ख्याल को सबका रूप दे पाना। अब एक प्रेजेंट सिनेरियो पे कुछ शेर पढ़ती हूँ। हारू तो हार जाऊं, हारू तो हार जाऊं इस बात का कोई गम नहीं, हारू तो हार जाऊं इस बात का कोई गम नहीं, बोलू कुछ करू कुछ इस सियासत के हम नहीं। मिल जाए जो चीज उसकी कदर कभी रहती ही नहीं, मिल जाए जो चीज उसकी कदर कभी रहती ही नहीं, इसलिए मुकम्मल हो जाए ऐसी मोहब्बत हमने की ही नहीं। अब मैं एक नज्म पढ़ूंगी जो आजकल के जैसे लड़कियों के साथ बहुत बुरा बुरा हो जाता है, रेप वगैरह, उस पे लिखी जाती है, बट मैं थोड़ा उससे अलग लिखूंगी। पहली बार उसने उतारी उसकी इज्जत, दूसरी बार हम कलम से उतार रहे हैं, तो बार बार ये समाज तो कई बार कोर्टरूम में काले कपड़े पहने हुए वकील, क्या हर बार उसकी इज्जत ही करती रहेगी या कोई खड़ा भी होगा उसकी मान बचाने, क्या हर बार उसकी इज्जत ही करती रहेगी या कोई खड़ा भी होगा उसकी मान बचाने। खून से लथपथ पड़ी थी वो, बड़ी देर तक हिम्मत से लड़ी थी वो, बार बार इस बर्बरता को बयान ना करो, उसका रूह भी कांप जाता है, इस मंजर को याद ना करो। बस सूली पर चढ़ा दो तो ऐसी सजा कि फिर ऐसा करने की कोई हिमाकत ना करे, करना ही है तो कुछ ऐसा करो कि बौखलाई से उसकी आत्मा शांत हो जाए, फिर बेटी बनकर पैदा होने की उसमें हिम्मत आ जाए। अब बहुत हो गई सीरियस बातें, कुछ प्यार मोहब्बत की भी बातें कर लेते। कर रही थी हाले दिल बयां महफिल में वो भी सारी समझ ताली बजा चले गया। अब जब जा ही रहे थे तो चले ही जाते, अब जब जा ही रहे थे तो चले ही जाते, जाते जाते मुड़कर मुस्कुरा भी गए। अब जब मुस्कुरा कर ही जाना था तो मेरे साथ जाते, अब जब मुस्कुरा कर ही जाना था तो मेरे साथ जाते, लेकिन वो तो किसी और के साथ चले गए। अब आज की सिनेरियो पे एक शेर पढ़ूंगी जो कि आज के युद्ध के लिए बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है, लेकिन लोग समझते नहीं है। क्या दुख ये बड़ा नहीं है जवान बेटे की चिता बाप के सीने में जल रही है, क्या दुख ये बड़ा नहीं है जवान बेटे की चिता बाप के सीने में जल रही है, और यहाँ वादा खोर मतलब पियकर, और यहाँ तो वादा खोर भी कहता है मैं खाने जाने की वजह उसकी बेवफाई। एक गजल भी पढ़ देती हूँ, माल अच्छा लग रहा है। बेशक खुदगर्ज होना अच्छी बात है, बेशक खुदगर्ज होना अच्छी बात है, लेकिन हर किसी का फायदा उठाया नहीं जाता। वो जो समुंदर की कई लहरों को शांत कर बैठा हो अपने अंदर उसको सौगाते देकर उकसाया नहीं जाता। झूठे आंसुओं झूठे रिश्ते झूठे वादे जो पहचानता हो तुम्हारी, उसके सामने हमदर्द बन के जाया नहीं जाता। जब माँ चौखट पे खड़ी हो पुकारे तुम्हें तो उसको अनसुना करके कभी घर से जाया नहीं जाता। अब एक आखिरी शेर पढ़ूंगी और फिर अपनी जगह लूंगी। ये शेर उस पे है, कई बार होता है कि लोग आपकी अहमियत नहीं पहचानते हैं, तो ये शेर मैं उस पे पढ़ती हूँ। उनसे क्यों पूछना अपनी अहमियत,
उनसे क्यों पूछना अपनी अहमियत जो खुद के नशे में चूर है? उनसे क्यों पूछना अपनी अहमियत जो खुद के नशे में चूर है? जाकर देखो हुनर रखने वालों की गलियों में, वहां तुम्हारा बिना मशहूर है।